अॼु असां मौजूद आहियूं साउंड्स ऑफ सच फिक्स लेटर्स जी 8वीं पार्ट में। MEN जो आवाज़ थींदो मैन, जर मैन, मैन टिक, किलर जी मैन, MAIN उन जो सिंधी में आवाज़ थींदो मैन, रे मैन, मैन ते नन्स, MACH उन जो आवाज़ थींदो मश, मशीनरी, MECH उन जो आवाज़ थींदो मैक, मैकेनिक, मैकेनिकल, METER उन जो आवाज़ थींदो मीटर, कैलोरीमीटर, सेंटीमीटर, MIX उन जो आवाज़ थींदो मिक्स, मिक्स, एड मिक्सचर, मिक्सचर, MIN उन जो आवाज़ थींदो मिन, विटामिन, मिनरल, एडमिनिस्टर, MONY उन जो आवाज़ थींदो मोनी, एक्रीमोनी, एंटीमोनी, हारमोनी, NENT उन जो आवाज़ थींदो नेंट, कंपोनेंट, एक्सपोनेंट, एक्सपोनेंशियल, NANT उन जो आवाज़ थींदो नंट, प्रेगनंट, कंसोनंट, एब्सोनंट,